नमस्कार दोस्तों, आज के फिक्स मास्टर में आप सभी को स्वागत है। देखिए स्टैंड बेसिन फिटिंग आज दिखाने जा रहा हूँ। स्टैंड बेसिन फिटिंग में देखिए आपको ग्रिप लगेगा और ग्रिप का नॉट बोल्ट और टाइट बोल्ट लगेगा। एक सिलिकॉन फिनिशिंग देने के लिए सिलिकॉन लगेगा। एक बेसिन नॉल बेसिन धारा आपको लगाना पड़ेगा। बेसिन लगाने के लिए एक आपको एंगल स्टॉप वाल्व चाहिए, एक होल जाली चाहिए, एक बेसिन कपलिंग चाहिए, एक वेस्ट पाइप चाहिए, एक लीड पाइप चाहिए, एक बेसिन चाहिए। इस तरह औजार में आपको ड्रिल मशीन जरूरी पड़ेगा, ही पिलास पड़ेगा, हथौड़ी पड़ेगा, पेचकस पड़ेगा, आपको सलाई इंच पड़ेगा, इंच टेप पड़ेगा, लेवल पड़ेगा, इतना लगाना पड़ेगा। सबसे पहले बेसिन को वाल में रख के मार्किंग किया जाता है। होल में ड्रिल करने के लिए पहले मार्किंग चाहिए, एकदम राइट तरीके से मार्किंग आपको करना पड़ता है। मार्किंग दोनों साइड मार्किंग कर लीजिए होल में, उसके बाद ड्रिलिंग करना। रुक दो, वीडियो रोका। होल में ग्रिप को पहले डालना पड़ता है। देखिए चला चला अच्छा तरीका पता है, तेज नहीं हो इसी के लिए आप इस सबको नॉट टाइट रोका दीजिए। सब भाई साहब सब पूछ देवे चलन तो मान पास तो कर दे।